अल्लाह की मोहब्बत में भूख लगेगी, अल्लाह के इश्क में प्यास लगेगी। वो भूख और प्यास की जो तड़प और कसक है, फिर हम हाथ उठा के अल्लाह से मांगेंगे। हम कहेंगे या अल्लाह, तो अर्श के दरवाज़ों तक मेरी पुकार जाएगी, सातों आसमान मेरी पुकार से गूंज उठेंगे। मुझे यकीन है कि मेरा अल्लाह कहता है, मेरा नबी फरमाते हैं कि अल्लाह रमज़ान में सारे आसमान के फरिश्तों से फरमाता है, रोज़े रखने वालों की दुआ पर आमीन कहो।